जेन टेक्नोलॉजी इंडियन आर्मी के लिए अभी एक इंटीग्रेटेड एयर डिफेंस कमांड सिमुलेटर को डेवलप करने वाली है। चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर यांग यी की भारत गश्त के पीछे असली मकसद क्या हो सकता है, और अंत में ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर होने की बात को लेकर आज एक बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट सामने आया, जिसके बारे में हम आज की वीडियो में बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडियन डिफेंस न्यूज के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए डिफेंस अपडेट्स के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट इंडियन आर्मी की तरफ से जेन टेक्नोलॉजी की तरफ से इशू किए गए कुछ स्टेटमेंट के मुताबिक उनको अभी इंडियन आर्मी के लिए सिमुलेटर्स को डेवलप करने का मौका मिला है, जिसमें इंडियन आर्मी की तरफ से जेन टेक्नोलॉजी को एक इंटीग्रेटेड एयर डिफेंस कमांड सिमुलेटर को डेवलप करने के लिए कहा गया है। और अभी जेन टेक्नोलॉजी की तरफ से बताया गया कि वो इस पर काम करना स्टार्ट कर चुके हैं और आने वाले 30 वीक्स के अंदर इसकी पहली प्रोटोटाइप को तैयार करने वाले हैं, जिसे सीधे तौर पर यूजर ट्रायल के लिए आर्मी को ऑफर किया जाएगा। और अगर आर्मी को ये पसंद आता है तो इसके लिए आगे चल के फॉर्मल ऑर्डर को प्लेस किया जाएगा। इस पूरे प्रोजेक्ट को दो अलग अलग सेक्शन में डिवाइड करके आगे बढ़ाया जा रहा है, जिसमें पहले फेज के अंदर प्रोटोटाइप को डेवलप किया जाएगा और दूसरे फेज में इसकी प्रोक्योरमेंट प्रोसेस को शुरू किया जाएगा। अब इनिशियल ट्रायल के दौरान अगर आर्मी को सिमुलेटर पसंद आता है तो आगे चल के ऐसे 16 सिमुलेटर के लिए ऑर्डर को प्लेस किया जाएगा, या फिर अगर आर्मी को लगता है कि कहीं ना कहीं इस सिमुलेटर में कुछ कमी रह गया या फिर कहीं ना कहीं ये एक्यूरेटली काम नहीं कर पा रहा है तो उसको वापस ठीक करने के लिए कहा जाएगा, जिसके बाद फिर से इसकी ट्रायल हो सकता है और फिर उसके बाद इसके लिए फॉर्मल ऑर्डर को प्लेस किया जा सकता है। जेन टेक्नोलॉजी की बात करें तो ये मेनली ड्रोन्स और एंटी ड्रोन सिस्टम के ऊपर ही काम कर रहा था और हाल ही में ही आर्मी की तरफ से जेन टेक्नोलॉजी को लगभग 50 से 100 ड्रोन के लिए कॉन्ट्रैक्ट को भी दिया गया था और तब ये बताया गया था कि वो आर्मी के लिए सिमुलेटर्स को भी डेवलप करने की कोशिश कर रहे थे और अभी हम उसी के बारे में बात कर रहे हैं। सिर्फ आर्मी नहीं बल्कि जेन टेक्नोलॉजी की तरफ से अभी अलग अलग टाइप के सिमुलेटर को डेवलप करने की कोशिश किया जा रहा है, जिसको आगे चल के आर्मी के अलावा एयरफोर्स और नेवी भी एक्वायर कर सकती है। अगला अपडेट भारत और चाइना को लेके, और अभी आप सब जानते हैं कि चाइना के फॉरेन मिनिस्टर यांग यी अभी 2 दिन के लिए भारत के गश्त पर आए हुए हैं। उनकी इस विजिट के दौरान वो अपने इंडियन काउंटर पार्ट एस जयशंकर और हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोभाल जी के साथ मुलाकात करने वाले हैं। अब देखा जाए तो 2020 में जब भारत और चाइना के बीच लद्दाख में फेस अप स्टार्ट हुआ था, तब से अभी तक भारत और चाइना की तरफ से कोई भी हाई लेवल के ऑफिशियल एक दूसरे के देश के गश्त पर नहीं गए थे। लेकिन अभी चाइना की तरफ से पहले कदम बढ़ाया जा रहा है, जिसमें चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर यांग यी भारत के गश्त पर आए हुए हैं। इसी बीच उन्होंने हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर और उनकी इंडियन काउंटर पार्ट को भी चाइना के गश्त पर आने के लिए आमंत्रित किया है, लेकिन भारत की तरफ से शायद ही हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर एस जयशंकर चाइना के विजिट पर जाने वाले हैं। अब इसमें हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के चाइना गश्त को लेकर कुछ बातचीत हो रही है और चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर के निमंत्रण को रखते हुए हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोभाल जी आगे चल के चाइना के गश्त पर जाने वाले। लेकिन फिलहाल के लिए जब तक ऑफिशियली लद्दाख से फेस अप कम्प्लीटली सॉल्व नहीं होता है, तब तक कोई भी इंडियन ऑफिसर चाइना के गश्त पर नहीं जाएंगे। अब देखा जाए तो चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर यांग यी की भारत गश्त के पीछे कई और मुद्दे भी हो सकते हैं। पहला मुद्दा तो हमारा आपस का मुद्दा हो सकता है, जिसमें बिगड़े हुए रिलेशन को ठीक करने के लिए बातचीत हो सकता है और ये उनका एजेंडा हो सकता है। लेकिन इसके अलावा यूक्रेन और रशिया के बीच हो रही लड़ाई को लेके भी भारत और चाइना के बीच डिस्कशन होने की बात की जा रही है, लेकिन फिलहाल के लिए अभी तक इसका कोई ऑफिशियल प्रेस रिलीज इशू नहीं किया गया। अगला अपडेट ब्रह्मोस मिसाइल की मिसफायर होने को लेके। आप सबको पता होगा कि हाल ही में ही भारत की तरफ से एक्सीडेंटली एक ब्रह्मोस मिसाइल को फायर कर दिया गया था, जो कि बाद में जाके पाकिस्तान के अंदर गिरा था। अच्छी बात ये थी कि इसमें किसी की जान नहीं गई थी और ये जहां पर गिरा था वो आबादी वाले एरिया से थोड़ा दूर वाला एरिया था, वरना अगर ऐसा हुआ होता तो ये इंसानियत के नाते तो खराब होता ही, लेकिन साथ ही इसके बाद भारत के ऊपर भी काफी सारे सवाल उठ जाते और उसके साथ ही इंटरनेशनल लेवल में भी हमारी इमेज काफी खराब हो जाती। इनिशियली बताया गया था कि मिसाइल की मेंटेनेंस के दौरान कुछ मलफंक्शन होने की वजह से ये गलती से फायर हो गया था और अभी पहले से एक इंडियन एयरफोर्स के ऑफिसर को इसमें जिम्मेदार माना जा रहा था, जो कि एक ग्रुप कैप्टन रैंक के ऑफिसर थे और ये मिसाइल उनकी यूनिट के कमांड के अंदर था। लेकिन अभी इसमें 3 और ऑफिसर की इन्वॉल्वमेंट होने की बात पाई गई है, जिसमें ग्रुप कैप्टन के एक सीनियर ऑफिसर और उनके 2 जूनियर ऑफिसर भी शामिल होने की बात किया जा रहा है।
अभी बताया जा रहा है कि दरअसल मिसाइल में कोई भी खराबी नहीं थी, बल्कि ये मिसाइल ह्यूमन एरर की वजह से फायर हुआ था, जिसमें अभी कुछ सीरियस कंसर्न भी आ जाते हैं, क्योंकि इससे फायर करना किसी भी एक ऑफिशियल के हाथ में नहीं होता है। और ब्रह्मोस मिसाइल जैसे किसी मिसाइल को लॉन्च करने से पहले इनकी लॉन्च कोड्स को हाई लेवल की ऑफिशियल की तरफ से इशू किया जाएगा, जिसके बाद एक सीरीज ऑफ प्रोसेस या प्रोटोकॉल्स को फॉलो करने के बाद इसको एक्टिवेट किया जा सकता है। तो ये सब कैसे हुआ, ये अभी एक बहुत ही बड़ा सवाल है। कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि भारत की तरफ से जानबूझकर ब्रह्मोस मिसाइल को फायर किया गया था और वो पाकिस्तान की एयर डिफेंस कैपेबिलिटी को टेस्ट करना चाहते थे, जिस वजह से बिना वॉरेट वाले ब्रह्मोस मिसाइल को पाकिस्तान के ऊपर फायर किया गया था। लेकिन जहां तक मेरी समझ है, मुझे लगता है इस तरीके की स्टेटमेंट जो लोग भी देते हैं ये बहुत ही इररिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट है और इसका एक दूसरा एंगल भी हो सकता है। और फिलहाल के लिए मेरा मानना ये कि अभी उसको बताना भी सही नहीं होगा या फिर उसके बारे में डिस्कशन करना भी सही नहीं होगा, क्योंकि अभी तक जो इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट नहीं हुआ है। तो उससे पहले कोई भी स्टेटमेंट देना मेरे हिसाब से सही नहीं होगा। तो दोस्तों, अभी के लिए इतना ही। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।